रात के 2 बजे वीरान हाईवे पर अर्जुन अपनी कार से घर लौट रहा था। अचानक पीछे से एक पुराना ट्रक हेडलाइट्स जलाए बिना पास आया और हॉर्न दिया। अर्जुन ने रास्ता दिया, लेकिन ट्रक उसके सामने आकर रुक गया। ड्राइवर की सीट खाली थी। अर्जुन डर के मारे कांप उठा। तभी ट्रक का दरवाजा अपने आप खुला और एक साया निकला, जिसकी आंखें खून जैसी लाल थी। अर्जुन ने भागने की कोशिश की, पर ट्रक गायब हो गया। अगली सुबह खबर आई, उसी जगह कई साल पहले एक ट्रक एक्सीडेंट में ड्राइवर की मौत हो गई थी।